दोस्तों ये सह्याद्री का पहाड़ी इलाका है और इस इलाके में जो दुर्लभ जड़ी बूटियाँ होती है उनके बारे में हम ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने की कोशिश करते हैं। आप ये मेरे पीछे देख सकते हैं, पहाड़ी इलाका कितने बड़े बड़े पहाड़ यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। आप देख सकते हैं मेरे पीछे यहाँ पे बहुत सारी जड़ी बूटियाँ पाई जाती है दोस्तों, और उन जड़ी बूटियों से हम उनको खोजते हैं और आपको उनसे अवगत कराने की कोशिश हम करते हैं। दोस्तों हम काफ़ी ऊपर आ चुके हैं। ये आप देख सकते हैं, इतने नीचे से हम ऊपर आ गए हैं यहाँ पे, और एक जड़ी बूटी भी हमें दिखाई दी है, तो उसके बारे में हम आपको आज बताने वाले हैं। चलिए उसके बारे में जानकारी लेते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये औषधि हमें मिली है। इसका नाम तो नहीं पता है हमें, लेकिन इसकी आप पहचान कर लीजिए। ये इसके पत्ते हैं, ये देख लीजिए, और इसको ये फूल लगे हुए हैं। ये बैंगनी रंग के फूल आप देख सकते हैं, इसको लगे हैं। दोस्तों आप इसको अच्छे से पहचान लीजिए, इस वनस्पति को, इस जड़ी बूटी को अच्छे से पहचान लीजिए। ये बहुत ही दुर्लभ होती है दोस्तों, ये मिलती नहीं है ज़्यादा। यहाँ एक पौधा हमें दिखाई दिया, तो इसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। ये कौन से बीमारी में यूज़ करते हैं, कौन सी बीमारी में इसका उपयोग करते हैं, वो सभी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। दोस्तों इस औषधि का जो यूज़ करते हैं, तो ये इसके पूरे पार्ट लिए जाते हैं उपयोग में। तो इसकी पंचांग का उपयोग करते हैं। इसकी पंचांग यानी कि इसकी जड़, तना, इसके पत्ते, फूल और इसके जो ये बीज है, इन सभी को लिया जाता है। पूरे पौधे को ही उखाड़ के आप ले सकते हैं और इसका चूर्ण बनाइए। और जो ये हरा होता है, तब भी आप इसको कूट के पानी में डाल के आप सर्दी, खांसी और बुखार में इसका यूज़ कर सकते हैं। पानी में डाल के इसको आप पी सकते हैं। और दोस्तों किसी को आर्थराइटिस की बीमारी है, तो उसमें भी इस जड़ी बूटी का यूज़ करते हैं। इसके पूरे पंचांग का चूर्ण जो है उसको लिया जाता है। पंचांग के चूर्ण को आप लीजिए और पानी में डाल के उसको पीजिए। दोस्तों सुबह आप खाली पेट इसके पंचांग का जो चूर्ण है उसको आप ले सकते हैं, और शाम को खाना खाने से 1 घंटा पहले आप इस चूर्ण को ले सकते हैं। तो आर्थराइटिस के लिए इसके चूर्ण का उपयोग करते हैं। पंचांग का चूर्ण लिया जाता है, और जो सर्दी, खांसी और बुखार जो होता है उसमें भी इसके पंचांग का चूर्ण लिया जाता है। तो इन बीमारियों में ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये दुर्लभ जड़ी बूटी है दोस्तों, और जो दुर्लभ जो जड़ी बूटियाँ होती है उनका ही ज़्यादा से ज़्यादा हम आपको वीडियो बना के डालते हैं और दिखाते हैं। ये तो दोस्तों आप ज़रूर इस जड़ी बूटी को पहचानिए, जानिए और इसका यूज़ करिए। सिर्फ इतना ख्याल रखिए कि आप सही से पहचान करके ही इन जड़ी बूटियों को यूज़ में लीजिए। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, धन्यवाद।